नमस्कार दोस्तों, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। आज 31 जनवरी 2020 है और आज का करंट अफेयर्स का अपना वीडियो स्टार्ट करते हैं। 10 क्वेश्चन देखते हैं, स्टैटिक पार्ट और होमवर्क क्वेश्चन देखते हैं हम लोग। तो सबसे पहला क्वेश्चन, तो क्वेश्चन को मैं पढ़ दे रहा हूँ। 91 इंटरपोल असेंबली इन 2022 इज शेड्यूल टू बी हेल्ड इन व्हिच कंट्री। इसका सही आंसर होगा इंडिया में होने वाला है। 91 इंटरपोल का जो असेंबली है इंडिया में होने वाला है। इसका हेडक्वार्टर कहाँ है? वैसे फ्रांस में है इंटरपोल का हेडक्वार्टर, ठीक है, फ्रांस में। क्वेश्चन नंबर 2, Which state has organized first time the 2-day festival in collaboration with Innovation, Science and Technology, National Innovation Foundation? तो इसका सही आंसर होगा अरुणाचल प्रदेश में हुआ था। अरुणाचल प्रदेश का कैपिटल क्या है? ईटानगर है। यहाँ का सीएम का नाम है पेमा खंडू, गवर्नर का नाम है बीडी मिश्रा और 2 नेशनल पार्क है, नामदफा नेशनल पार्क और माउलिंग नेशनल पार्क, ठीक है। आगे चलते हैं। Who has won 5 ग्रैमी अवार्ड फॉर डिफाइंड कैटेगरी इन 62 एनुअल ग्रैमी अवार्ड? तो आपको पता होगा ग्रैमी अवार्ड जो है एक किससे रिलेटेड है? म्यूजिक से रिलेटेड है, ठीक है। और कहाँ दिया गया है इसको? अवार्ड दिया गया था कैलिफोर्निया यूएसए में, ठीक है। जिस तरह आपका क्या बोलते हैं कि ऑस्कर अवार्ड होता है, उसी तरह ग्रैमी अवार्ड भी म्यूजिक से रिलेटेड होता है। ऑस्कर अवार्ड फिल्म से रिलेटेड होता है, उसी तरह ग्रैमी अवार्ड म्यूजिक से रिलेटेड होता है, ठीक है। तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए, आपका बिली इलिश, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 4, इंडियाज़ फर्स्ट अंडर वाटर मेट्रो इज़ टू बी बिल्ड एट विच प्लेस? तो इंडिया का फर्स्ट अंडर मेट्रो कहाँ पे बन रहा है? इसका सही आंसर होगा कोलकाता। तो कोलकाता कहाँ पे है? वेस्ट बंगाल में है। कोलकाता का सीएम का नाम है ममता बनर्जी और आपका गवर्नर का नाम है जगदीप धनखड़। यहाँ पे बहुत सारा नेशनल पार्क है, उसका नाम देख लेते हैं। जैसे बक्सा नेशनल पार्क, सिंगलीला नेशनल पार्क, गोरुमारा नेशनल पार्क, सुंदरबन नेशनल पार्क, जल्दापरा नेशनल पार्क और न्योरा वैली। एक बार और रिपीट करता हूँ। बक्सा नेशनल पार्क, सिंगलीला नेशनल पार्क, गोरुमारा नेशनल पार्क, सुंदरबन नेशनल पार्क, जल्दापारा नेशनल पार्क और न्योरा वैली, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 5, Which state tableau has won the first prize at 71 रिपब्लिक डे परेड? तो आपको पता होगा कि हाल ही में 26 जनवरी को आपका रिपब्लिक डे परेड हुआ था। यहाँ इस वक्त ब्राज़ील का जो आपका प्रेसिडेंट है जैर बोल्सोनारो चीफ गेस्ट आए थे। तो उसी समय कौन सा स्टेट को मतलब बेस्ट टेबलो अवार्ड मिला है? इसका सही आंसर होगा असम को मिला है। तो असम के बारे में देख लेते हैं। असम का कैपिटल क्या है? दिसपुर है। यहाँ का सीएम का नाम है सर्बानंद सोनोवाल। यहाँ का गवर्नर का नाम है जगदीश मुखी। यहाँ पे लोकसभा का सीट कितना है? 7 है। राज्यसभा का सीट कितना है? आपका 14 है। और यहाँ पे असेंबली का सीट कितना है? 126। यहाँ पे टोटल डिस्ट्रिक्ट है 33। यहाँ पे कुछ नेशनल पार्क है जिसका नाम इस प्रकार है: डिब्रू सैखोवा नेशनल पार्क, काजीरंगा नेशनल पार्क, मानस नेशनल पार्क, नामेरी नेशनल पार्क, औरंग नेशनल पार्क। औरंग का दूसरा नाम है राजीव गांधी। तो एक बार रिपीट कर रहा हूँ फिर से। डिब्रू सैखोवा नेशनल पार्क है, राजीव गांधी है, मानस है, नामेरी है और औरंग या फिर राजीव गांधी, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। 2 यूनियन टेरिटरी दमन एंड दीव एंड दादरा नगर हवेली हैज़ बीन बिकम सिंगल यूनियन टेरिटरी फ्रॉम व्हिच डेट? इसका सही आंसर होगा 26 जनवरी से। दोनों एक साथ मिला दिया गया है 26 जनवरी को, ठीक है। तो बाकी एक और चीज़ जान लेते हैं। जैसे कि आपको पता होगा जम्मू कश्मीर और यहाँ क्या था, एक लद्दाख, दोनों को यूनियन टेरिटरी बना दिया गया है। कब से इफेक्ट हुआ था? 31 अक्टूबर 2019 से, ठीक है। तो ये भी आपको नॉलेज जानना जरूरी है। तो एट प्रेजेंट कितना स्टेट है इंडिया में? 28 स्टेट और 8 यूनियन टेरिटरी। सही आंसर होगा 8 यूनियन टेरिटरी। 28 स्टेट है और 8 यूनियन टेरिटरी है, ठीक है। हु हैज़ बीन ऑनर विथ लोकमान्य तिलक नेशनल जर्नलिज्म अवार्ड? तो इसका सही आंसर होगा संजय गुप्ता को। बाकी ऑप्शन देखते हैं। वासुदेव मोही को आपको क्या मिला था? सरस्वती सम्मान 2019 का मिला था। नासिरा शर्मा को आपको मिला था व्यास सम्मान। और लास्ट ऑप्शन जो दिया है अकितम अच्युतन नाबोत्री को आपका ज्ञानपीठ अवार्ड मिला था। ज्ञानपीठ किससे रिलेटेड होता है? लिटरेचर से, ठीक है। तो 55 ज्ञानपीठ अवार्ड आपको किसको मिला था? ऑप्शन नंबर जो डी दिया इनको मिला था। बाकी 2018 में किसको मिला था? अमिताभ घोष को मिला था। और 17 में किसको मिला था? कृष्णा सोप्ती को मिला था, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 8, व्हिच स्टेट हैज़ लॉन्च मुख्यमंत्री कर्मचारी स्वास्थ्य बीमा योजना? तो कौन सा स्टेट हाल ही में लॉन्च किए हैं? तो इसका सही आंसर होगा मध्य प्रदेश। जैसे कि आपको पता होगा मध्य प्रदेश का आपका कैपिटल क्या है? मध्य प्रदेश का कैपिटल भोपाल है। और यहाँ पे क्या क्या चीज़ है और देख लेते हैं। तो एक बात और है कि मध्य प्रदेश जो है यहाँ पे सबसे ज़्यादा नेशनल पार्क है। टोटल 9 नेशनल पार्क है। इंडिया में सबसे हाईएस्ट नेशनल पार्क पूछा जाएगा तो इसका आंसर मध्य प्रदेश होगा। और मध्य प्रदेश का जो सीएम का नाम उनका क्या है? कमलनाथ है, आप सभी को पता होगा। यहाँ का गवर्नर का नाम भी है लालजी टंडन, सबको पता होगा। यहाँ का जो नेशनल पार्क है उसका नाम इस प्रकार है: कान्हा नेशनल पार्क है 1 नंबर, उसके बाद बांधवगढ़ नेशनल पार्क, उसके बाद पन्ना नेशनल पार्क, उसके बाद वन विहार नेशनल पार्क, उसके बाद पेंच नेशनल पार्क, उसके बाद सतपुरा नेशनल पार्क। तो ये लगभग नेशनल पार्क यहाँ का है, ठीक है।
क्वेश्चन नंबर 9, इन व्हिच स्टेट रिहेबिलिटेशन सेंटर फॉर फ्रेश वाटर टर्टाइल वाज इनॉग्रेटेड। तो टर्टाइल का जो रिहेबिलिटेशन सेंटर है कहाँ पे हाल ही में इनॉग्रेट हुआ है, उसका सही आंसर होगा बिहार में। तो बिहार में इनॉग्रेट हुआ, बी नंबर ऑप्शन। बिहार का कैपिटल आप सभी को पता होगा पटना है। यहाँ का सीएम का नाम है नीतीश कुमार। उसके बाद गवर्नर का नाम फागू चौहान है। और ये ऐसा स्टेट है जिसके पास LA और लेजिस्लेटिव असेंबली और लेजिस्लेटिव काउंसिल दोनों का सीट यहाँ पे है। ठीक है, दोनों का सीट यहाँ पे मिलेगा आपको। और यहाँ पे एक ही नेशनल पार्क, इसका नाम है वाल्मीकि नेशनल पार्क। वाल्मीकि नेशनल पार्क एक ही नेशनल पार्क बिहार में है। ठीक है, लास्ट क्वेश्चन, इंटरनेशनल होलोकॉस्ट रिमेम्बरेंस डे इज सेलिब्रेटेड इन व्हिच डे। इसका सही आंसर होगा 28 नहीं होगा, 27 होगा, ऑप्शन नंबर बी। ठीक है, बी जो है सही आंसर होगा। वैसे 28 को क्या मनाया जाता है, डाटा प्रोटेक्शन डे। कल का वीडियो में बताया था, डाटा प्रोटेक्शन डे 28 को मनाया जाता है। और 27 को इंटरनेशनल होलोकॉस्ट रिमेम्बरेंस डे। ठीक है, बाकी तो डेट है उसको रिवाइज कर लेते हैं। जनवरी में जितना भी डेट है, 1 जनवरी को क्या था आपका ग्लोबल फैमिली डे, और क्या था DRDO डे। 4 को क्या था वर्ल्ड ब्रेल डे। वर्ल्ड ब्रेल डे कब मनाया जाता है, 4 जनवरी को। 9 को क्या था NRI डे, या इसका दूसरा नाम है प्रवासी भारतीय दिवस। 10 को क्या था वर्ल्ड हिंदी डे। और इंडिया में कब मनाया जाता है, 14 सितंबर को वर्ल्ड हिंदी दिवस। उसके बाद बाकी ऑप्शन जो है 14 को क्या मनाया 12 को क्या मनाया जाता है नेशनल यूथ डे। और इंटरनेशनल कब मनाया जाता है 12 अगस्त को। ठीक है, 14 जनवरी को क्या मनाया जाता है आर्म फोर्स वेटरन डे। 15 को क्या मनाया जाता है आर्मी डे। 18 को क्या मनाया गया था NDRF का राइजिंग डे, 15वां राइजिंग डे। 24 को क्या मनाया गया था नेशनल गर्ल चाइल्ड डे। और इंटरनेशनल कब होता है 11 अक्टूबर को। एक और डेट मनाया गया था 24 जनवरी को, उसका नाम था इंटरनेशनल डे ऑफ एजुकेशन। और इंडिया में कब मनाया जाता है एजुकेशन डे 11 नवंबर को। बाकी 25 को भी 2 दिवस मनाया गया था, एक है नेशनल वोटर डे, दूसरा है नेशनल टूरिज्म डे। और वर्ल्ड में टूरिज्म डे कब मनाया जाता है 27 सितंबर को। ठीक है, तो ये डेट रहा पूरा जनवरी का, इसको रिवाइज करते रहेंगे हम लोग। आज का जो होमवर्क, कल का जो होमवर्क का क्वेश्चन था वो क्या था, व्हाट इज़ इंडिया रैंक इन करप्शन परसेप्शन इंडेक्स 2019। इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी 80। बाकी 108 फीफा में रैंकिंग है आपका, फीफा में रैंकिंग इंडिया का है कितना है 108। 9 है क्लाइमेट परफॉर्मेंस इंडेक्स में इंडिया का रैंक। और 63 किस में है ईज़ ऑफ डूइंग बिजनेस। ईज़ ऑफ डूइंग बिजनेस में इंडिया का रैंक कितना है 63। आज का होमवर्क क्वेश्चन ये रहा आपका स्क्रीन पे, इसको आपको कमेंट करके बताना है। असम का स्टैटिक पार्ट देख रहे हैं, जैसे कि हम लोग 1 वीक तक देखेंगे। असम का कैपिटल दिसपुर है। यहाँ का लिटरेसी रेट आपको पता होगा 72.19%। सेक्स रेशियो 958/1000। CM का नाम है सर्बानंद सोनोवाल। पॉपुलेशन 31,169,272। गवर्नर का नाम जगदीश मुखी है। रिवाइज कर लेना है आपको। और कुछ पॉइंट है, असम का जो डिस्ट्रिक्ट है 33, डिस्प्यूट कैपिटल इसका है माजुली। लार्जेस्ट रिवर आइलैंड है। और लास्ट डिस्ट्रिक्ट जो बना था वो भी माजुली था 2016 में। उसके बाद असम कब फॉर्म हुआ था 26 जनवरी 1950 को। असम का क्या भाषा बोला जाता है असम में, असमीज, बोडो, बंगाली। हाईकोर्ट यहाँ गुवाहाटी है। असम किस लिए जाना जाता है इंडियाज़ गेटवे टू नॉर्थ ईस्ट इंडिया। डिगबोई यहाँ पे रिफाइनरी है, ऑयल रिफाइनरी। उसके बाद लार्जेस्ट प्रोड्यूसर बेम्बो, यहाँ इंडिया का लार्जेस्ट बेम्बू प्रोड्यूसर असमी है। और टी का भी लार्जेस्ट प्रोड्यूसर असमी है। ठीक है, बाकी यहाँ पे 2 हेरिटेज साइट है, काजीरंगा और मानस। रामसर साइट एक है। नेशनल पार्क यहाँ का नाम है, जैसे कि हम डिस्कस कर चुके हैं, 5 नेशनल पार्क है। और 18 वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है। कुछ पद्म अवार्ड भी मिला था, टोटल 5 आदमी को यहाँ पे पद्म अवार्ड मिला था। पद्म अवार्ड में भी कौन सा अवार्ड, पद्मश्री। ठीक है, तो इनका नाम इस प्रकार है, इंदिरा PP बोरा, रवि कनन, जोगेंद्र नाथ फुकन, कुशल कंवर और लील बहादुर छेत्री। ये 5 लोगों को पद्मश्री अवार्ड 2020 को मिला था, 20 में मिला है। बाकी कुछ स्कीम भी है, जैसे अभिनंदन स्कीम, अपनार घर, अरुंधति स्कीम। और 3rd खेलो इंडिया गेम जो कि असम में ही हुआ था, वो 10 जनवरी से शुरू हुआ था, अभी ख़त्म हो चुका है। जिसमें हाईएस्ट किसको मेडल मिला था, महाराष्ट्र को। ठीक है, बाकी यहाँ पे कुछ आपका ब्रिज भी बना था जो कि 2017-18 में बना था, जैसे कि सबसे फेमस है बोगीबिल असम में ही बना था। बोगीबिल ब्रिज, इसका लंबाई कितना है 4.94 किलोमीटर। ठीक है, ये भी पूछ सकता है एग्जाम में। उसके बाद एक सबसे लॉन्गेस्ट आपका रेल कम रोड ब्रिज पूछेगा, तो इसका आंसर होगा बोगीबिल ब्रिज। लॉन्गेस्ट रेल कम रोड ब्रिज बोगीबिल ब्रिज। उसके बाद एक और ब्रिज बना था जिसका नाम है ढोला सादिया ब्रिज। ढोला सादिया ब्रिज, जिसका नाम अब चेंज होके हो गया है भूपेन हजारिका ब्रिज। ठीक है, किस रिवर पे है तो ये पूछेगा, तो इसका आंसर होगा लोहित रिवर पे। इसका लंबाई कितना है, लॉन्गेस्ट क्या है, लॉन्गेस्ट रिवर ब्रिज है। इसका लंबाई कितना है
9.15, ठीक है, लंबाई इसका है। तो इस प्रकार असम के बारे में हम लोग डिस्कस कर चुके हैं। तो आज वीडियो यहीं तक समाप्त होता है, कल फिर से मिलते हैं सेम वीडियो में। तो वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। थैंक यू सो मच। जय हिंद।